नमस्कार दोस्तों, हर दिन एक नए वीडियो के लिए हमारे चैनल मज़ेदार सवाल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो अपडेट के लिए बेल नोटिफिकेशन को दबाना ना भूलें। किस देश में गाय को राष्ट्रीय पशु का दर्जा दिया गया है? वह देश है नेपाल, जहां गाय को राष्ट्रीय पशु का दर्जा दिया गया है। वह कौन सा जानवर है जो कभी उल्टा नहीं चल सकता? वह जानवर है कंगारू, जो कभी उल्टा नहीं चल सकता। वह कौन सा जानवर है जो दूध और अंडे दोनों देता है? वह जानवर है प्लेटिपस, जो दूध और अंडे दोनों देता है। यह जानवर ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें।